कपड़ों की वॉशिंग मशीन सुना होगा, पर अब इंसानों की वॉशिंग मशीन भी आ गई है। जापान की एक कंपनी ने इस वॉशिंग मशीन को इन्वेंट किया है। इस वॉशिंग मशीन का काम अनलिमिटेड होगा, जिसमें आप मेडिटेशन कर सकते हैं, योगा कर सकते हैं और शावर भी ले सकते हैं। ये उनके लिए बनाया गया है जिनकी उम्र 50 साल से ज्यादा है, जिनके घुटने काम नहीं करते, जो एक जगह से दूसरे जगह चल के जा नहीं पाते, मतलब अपने घर से पार्क तक जा नहीं पाते, वो इसमें बैठ के योगा, मेडिटेशन और शावर भी ले सकते हैं। ये वॉशिंग मशीन हेल्थ से रिलेटेड कई सारे बेनिफिट्स देती है।